एक दिन एक गाय ने सोचा कि वह अपने लिए एक प्यारा सा घर बनाएगी। हर रोज वह जंगल से लकड़ियां जमा करती और रेलवे ट्रैक पर रख देती। धीरे धीरे उसने एक अच्छा सा घर बना लिया। एक दिन गाय ताजा घास खाने थोड़ी दूर चली गई। अचानक एक तेज रफ्तार रेलगाड़ी उसके घर की तरफ बढ़ने लगी। गाय ने देखा तो उसे समझ नहीं आया कि क्या करे। वह तुरंत उस रेलगाड़ी के पीछे भागी, लेकिन देर हो चुकी थी। रेलगाड़ी ने गाय का प्यारा सा घर पल भर में तबाह कर दिया। गाय सदमे में थी। वह वहीं बैठकर रोती रही। उसकी मेहनत मिट्टी में मिल गई थी। लेकिन फिर सबसे बुरा यह हुआ, किसी ने भी लाइक और